ये पैसा। पार्टी टाइम। तुम बच कैसे गए? ऐसे शातिर मुजरिम 30 बार खा 26वीं बार पुलिस की हिरासत से फरार और इस बार अपनी ही फिल्म की प्रीमियर से। मैं तुम्हें तुम्हारी गलती सुधारने का एक मौका दे सकता हूँ अगर तुम लोग मेरा हिस्सा मुझे वापस लौटा दो तो। हिस्सा अभी देते हैं। ये क्या बेवकूफी है? अब जॉइंट अकाउंट हमने ये सोचा है कि हम तुम्हारा पैसा और प्लेन दोनों पे कब्जा कर रहे हैं, है ना कैप्टन? यस बॉस। प्लेन